أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اختلاف کا شکار ہوتا ہے دلیل نہ ہونے کی وجہ سے، لیکن ایک گروہ وہ ہے جو جانتے ہیں قرآن و حدیث کے دلائل کو، جو جانتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو، جاننے کے بعد سن کر پھر اپنے کسی پیر امام شیخ حضرت کی وجہ سے شریعت کے حکموں کو ٹھکراتا ہے، اولئک لہم عذاب عظیم، ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ فرقہ پرستی کے اس ماحول میں ایسا اندھا تعصب، ایسا اندھا تعصب پیدا ہوتا ہے کہ انسان کے دل میں حق کی تلاش ختم ہو جاتی ہے۔ الف لام میم صاد، کتاب انزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. اے لوگو، جو کچھ تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے اسی کی اتباع کرو، اس کے علاوہ دوسرے سرپرستوں کی اتباع نہ کرو، تھوڑی ہی تم نصیحت مانتے ہو۔ ان الحمد للہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. اہل ایمان کا اتحاد و اتفاق سے رہنا، گروہ بندیوں سے بچنا، انتشار کا شکار نہ ہونا، یہ وہ سبق ہے جس کی تعلیم امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت نے ہمیں دی ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ مسلمان اللہ سے ڈرتے ہوئے اتحاد سے رہیں، اتفاق سے رہیں، انتشار سے بچیں، گروہ بندیوں سے بچیں، فرقہ پرستی سے بچیں۔ آئیے قرآن حکیم کی آیت پہ غور کرتے ہیں۔ مالک فرماتا ہے، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ۔ یہ دین جو ہم نے تمہیں دیا ہے، اس نے تمہارے لیے وہی دین کا راستہ اختیار کیا جس کے اختیار کرنے کا حکم نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا، اور اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہم آپ کی طرف بھی وہی بھیجی ہے، اور اسی کا حکم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو دیا۔ ان تمام انبیاء کو حکم کیا دیا، وہ وصیت کیا ہے، وہ آرڈر کیا ہے کہ دین پہ قائم رہنا، فرقوں میں نہ بٹنا، گروہوں کا شکار نہ ہو جانا۔ فرقہ پرستی کی مذمت کرتے ہوئے شریعت ہمیں کیا تعلیم دیتی ہے، کیا انداز اپناتی ہے؟ آئیے اللہ کی کتاب کی آیت پہ غور کرتے ہیں۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ۔ تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے پاس روشن دلیلیں آنے کے بعد پھر فرقہ پرستی کی، پھر تفرقہ ڈالا، پھر اختلاف کیا، ان لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے۔
एक बंदा वो है जो इख्तलाफ का शिकार होता है दलील ना होने की वजह से, लेकिन एक गिरोह वो है जो जानते हैं कुरान और हदीस के दलाइल को, जो जानते हैं अल्लाह और उसके रसूल के फरमान को, जानने के बाद दलाइल सुनने के बाद अहकाम पहुंचने के बाद फिर अजी बात तो ठीक है लेकिन हमारे मजहब में नहीं है, कुरान की आयत तो है लेकिन हमारे इमाम के कौल से टकरा रही है, हजरत का फरमान, हमारे पीर साहब का हुक्म, उनकी तालीमात, आप जितने दलाइल दे रहे हैं ये इनसे टकरा रही है, जो कुरान की आयत को सुनकर इमामुल अंबिया के फरमान को सुनकर फिर अपने किसी पीर इमाम शेख हजरत की वजह से शरीयत के हुक्मों को ठुकराता है, उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, इनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। कब्रों पे सजदे करने वाले, कब्रों का तवाफ करने वाले, पुख्ता कब्रें बनाने वाले, इन पे मेले लगाने वाले, क्या इन्हें अल्लाह के कुरान की तालीमात नहीं पहुंची? क्या इमामुल अंबिया की अहदीस नहीं पहुंची? क्या इनके उलमा ने शरीयत के इन दलाइल को नहीं देखा? ये सब कुछ जानते हैं लेकिन फिर शरीयत को ठुकराते हैं। याद कर लीजिए, जो कुरान और हदीस के दलाइल को अपनी गिरोहबंदी की वजह से, अपनी फिरका परस्ती की वजह से, अपने हजरत इमाम और शेख के कौल की वजह से ठोकर मारता है, वो दुनिया में भी जलील होने वाला है और आखिरत की जिल्लतें भी उसके लिए। याद रखिए, फिरका परस्ती के इस माहौल में ऐसा अंधा का असुब पैदा होता है कि इंसान के दिल में हक की तलाश खत्म हो जाती है। वो समझता है जिस पर मैं हूं, जिस पे मेरा शेख है, जिस पे मेरा इमाम है, हम हक पर हैं। मैं वहाबी हूँ, वहाबियों के घर पैदा हो गया। मैं बरेलवी हूँ, बरेलवियों के घर पैदा हो गया। मैं देवबंदी हूँ, देवबंदियों के घर पैदा हुआ। मैं शिया इसलिए हूँ, शियों के घर पैदा हुआ। पर हमारे इमाम ने कहा है कि तुम्हारे सारे नाम हमने पीर गौसे आजम के रजिस्टर में देखे हैं और वो रसूलुल्लाह की अदालत में पेश करवा के सबके लिए जन्नत के टिकट ले चुके हैं। अब इसको हजार आयात सुना लो, हजार हदीसें सुना लो, वो अपने फिरका परस्ती के तासुन में इतना अंधा हो चुका होता है कि उसको हक तलाश करने की जुस्तजू खत्म हो जाती है। यही अंदाज कुरान हकीम हमारे सामने बयान करता है, मिनल्लज़ीना फर्रकू दीनहुम वकानू शिया कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून, इन लोगों में से जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, अपने दीन को बांट डाला, गिरोहों में तकसीम, जमातों में तकसीम, आप कौन है, नक्सबंदी है, ये चिश्ती है, ये कादरी है, ये रिज़वी है, ये नूरी है, ये सोहरवर्दी है, ये बगैरवर्दी है, ये फलाने ईमान के पीछे है, ये नूरी बुरी सरकार के पीछे है, और ये कावा वाली सरकार के पीछे है। हर बंदा अपने अपने पीरों को पकड़कर, अपने अपने इमामों को पकड़कर, अपने अपने हजरतों को पकड़कर शरीयत से मुंह मोड़ चुका है, और हर बंदा जिस चीज पर वो है, जिस चीज पर उसके बड़े हैं, जिस चीज पर उनकी जमातें हैं, उस पर राजी है और उस पर खुश है। बल्कि नौबत यहां तक पहुंच जाती है कि खुले हुए दलाइल सुनने के बावजूद वो उसको काफिर कह रहा है, वो उसका इनकार कर रहा है, वो उसका इनकार। यही बीमारी सबका उम्मतों में थी। कुरान हकीम की आयात पे गौर कीजिए, وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب, यहूदी कहते हैं ईसाई कुछ नहीं, ईसाई कहते हैं यहूदी कुछ नहीं, हालांकि दोनों अल्लाह की उतारी हुई किताबों को पढ़ते हैं। आज भी कैफियत यही है, आज भी हालात यही है, हर बंदा अपने खेमे के अंदर दाखिल होके कुंडे लगा के ताले लगा चुका है, ना कुरान की आयत अपनी अकल में आने देता है, ना हदीस रसूल को सुनकर अपने मनहज और रास्ते को तब्दील करता है। दूसरे मकाम पे गौर कीजिए, इनकी कैफियत क्या है, इस फिरका परस्ती के बाद नतीजा क्या निकला, ये कितने अपने अपने गिरोहों में तकसीम होकर कितने उस पर शिद्दत इख्तियार कर गए। कुरान हकीम बयान करता है, वइजा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाह, जब इनसे कहा जाता है आओ उस चीज की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल की है, वह इल रसूल, और रसूल से फैसला करवाने, अल्लाह की किताब से फैसला करवाए या इमामुल अंबिया की हदीस से, अल्लाह के रसूल की बातों से फैसला करवाए। कालू हस्बुना मा वजदना अलैहि आबाना, कहते कुरान तुम्हें मुबारक हो, हदीस तुम्हें मुबारक हो, हमने तो वही करना है जो पीर साहब ने कहा है, हमने वही करना है जो इमाम साहब ने कहा है, हमने वही करना है जो दादा जी ने कहा। तू नवी शरीयत पढ़ के आ गया, तेरा परदादा 11वीं देंदा सी, तेरा अब्बा कब्रां ते सजदे करदा सी, घोड़ा तेरे दादे दे घरों निकलदा सी, तूने कुछ नई शरीयत पढ़ी है, हमें तुम्हारी शरीयत के दलाइल की जरूरत नहीं है,
हमें तुम्हारी बातों की जरूरत नहीं है, हमें वही काफी है जो शाह साहब ने कहा, हमें वही काफी है जो आबा अजदाद ने कहा, हमें वही काफी है जिस पे हमारे बड़े चलते हुए आए। अवलौ कान आबाउहुम ला यअलमून शैअन वला यहतदून, इनसे कहो तुम्हारे माँ बाप अगर वो बेइल्म थे, अगर वो बेअकल थे, अगर वो शरीयत की तालीम से अंधे थे, तो क्या उसके बावजूद तुम उनके रास्तों पे चलोगे। कुरान हकीम ने साबका उम्मतों के इख्तलाफ और इंतशार को बयान करने के बाद, उनकी मुज़म्मत करने के बाद, फिर इत्तेहाद का रास्ता बताया है, इस उम्मत को एक उम्मत बनाने का तरीका बताया है, इस उम्मत को इकट्ठा करने का तरीका बताया, वो क्या है? कुरान हकीम की आयत सुनिए, वअतसिमु बिहब्लिल्लाह, आओ इकट्ठे हो जाओ, आओ उम्मत में जोड़ पैदा करें, आओ उम्मत में प्यार पैदा करें, आओ उम्मत को इकट्ठा करें अपने अपने गिरोहों को छोड़कर। ये प्यार कैसे पैदा होगा? अगर कोई कहे मेरे पीर को छोड़कर हमारे बड़े पीर को मान लो, वो कहे अपने इमाम को छोड़कर हमारे इमाम को मान लो, वो कहे अपने हजरत को छोड़कर हमारे हजरत को पकड़ लो, रब्बे मोहम्मद की कसम दुनिया की किसी शख्सियत पे, किसी पीर फकीर इमाम हजरत पे इत्तेहाद नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह ने इत्तेहाद का रास्ता बताया है। और वो रास्ता क्या है? अल्लाह की रस्सी इत्तेहाद कर सकती है। अल्लाह की रस्सी क्या है? अल्लाह की रस्सी अल्लाह की किताब है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का फरमान है। इसके अलावा किसी नुक्ते पे इत्तेहाद नहीं हो सकता। मैं आपको समझाते हुए मिसाल देता हूँ। अगर कोई शख्स कहे आप अपने बुजुर्गों को छोड़े हमारे बुजुर्गों को पकड़ ले, मैं कहता हूँ मैं बगदाद वाले बुजुर्गों को नहीं मानता, मैं कहता हूँ मैं रायमंड वाले बुजुर्गों को नहीं मानता, मैं कहता हूँ कूफे के बुजुर्गों को मैं नहीं मानता, मैं कहता हूँ मैं आपके हजरतों को नहीं मानता, क्या कोई मुझ पे कुफर का फतवा लगा सकता है कि ये काफिर है हमारे पीर को नहीं मानता, ये काफिर है हमारे शेख को नहीं मानता, ये काफिर है हमारे हजरत की मलफूजात को नहीं मानता? इत्तेहाद नहीं हो सकता। आओ मैं इत्तेहाद करवाने के लिए शरीयत की रोशनी में दावत देता हूँ। एक शख्सियत ऐसी है अगर कोई इसका इनकार करे वो कभी मुसलमान नहीं रह सकता। वो न कूफे वाला है, न बरेली वाला है, न रायमंड वाला है, न देवबंद वाला है, न बगदाद वाला है, वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आओ इमामुल अंबिया भी इकट्ठे हो जाए, अदब सबका करे, एहतराम सबका करे, इज्जत सबकी करे, लेकिन फाइनल अथॉरिटी आखिरी बात अगर किसी की मानी जा सकती है तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इकट्ठे हो जाओ। फिरका परस्ती का सबब क्या है? इस फिरका परस्ती का सबब अल्लाह की किताब और रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत से दूरी। इमामुल अंबिया फरमाते हैं मैं जा रहा हूं तुम्हें दो चीजें देकर, तरक्तु फीकुम अमरैन, दो चीजें मैंने तुम्हारे दरमियान छोड़ी है, लम तज़िल्लू, तुम कभी भी गुमराह नहीं हो सकते, कयामत तो आ सकती है तुम गुमराह नहीं हो सकते एक शर्त के साथ। वो शर्त क्या है? कूफे वालों को पकड़ लेना, बगदाद वालों को पकड़ लेना, बरेली की खाक छानना, देवबंद के दरवाजे बजाना। वो शर्त ये है मा तमस्सकतुम बिहिमा, अल्लाह की किताब और मोहम्मद करीम के फरमान को जब तक तुम थामे रखोगे पूरी दुनिया का कोई बंदा भी आकर तुम्हें जन्नत के रास्ते से गुमराह नहीं कर सकेगा। ये जन्नत की राह है, ये इत्तेहाद की राह है, ये इत्तेफाक की राह है, ये मोहब्बत की राह है, ये फिरका परस्ती के बुत को पाश पाश करने वाला रास्ता है। सबका अदब कीजिए लेकिन अदबे मोहम्मद के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिरका परस्ती का सबब यही है। हमने कुरान हकीम को छोड़ दिया, हदीस रसूल को छोड़ दिया, और कुरान और हदीस को छोड़ने के बाद उसने कहा मेरा बड़ा, इसने कहा मेरा बड़ा, किसी ने किसी को बड़ा समझा, किसी ने किसी को बड़ा समझा। अगर इख्तलाफ हो जाए और शरीयत में इंसानी अकलों के मुताबिक बात को समझने में इख्तलाफ हो भी सकता है, इख्तलाफ का हो जाना कोई बड़ी बात नहीं है, इख्तलाफ हो जाए तो शरीयत उसका हल बता रही है। गौर कीजिए, या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ऐ ईमान वालो, ऐ कलमा पढ़ने वालो, ऐ जिनकी जिनका नबी एक है, जिनका किबला एक है, जिनका अल्लाह एक है, जिनका काबा एक है, जिनकी किताब एक है, ऐ लोगो अल्लाह की अताअत करो, उसके रसूल की अताअत करो, वउलिल अम्रि मिनकुम, और अपने मुसलमान हाकिम की अताअत करो, फइन तनासअतुम फी शै, अगर तुम्हारा झगड़ा हो जाए इमाम से हो जाए, पीर से हो जाए, शेख से हो जाए, तुम्हारा मुर्शिद कहे मरने वाले की वफात के चादर पर बैठकर आयत करीमा पे हमने गुठलियों पे आयत करीमा पढ़नी है, हमने तीजा करवाना है, सातवां करवाना है, नौवां करवाना है, दसवां करवाना है, चालीसवां करवाना है, कुल करवाना है, रस्म चहलम करवानी है, अल्लाह करेगा इन्हें कोई और मर जाएगा मेरी रोटी चल।
जल्दी रहेगी। अगर इख्तलाफ हो जाए, अगर झगड़ा हो जाए, अगर लड़ाई हो जाए, इमाम से, शेख से, मुर्शिद से, पीर से शरीयत दलील क्या दे रही है, शरीयत इख्तलाफ को खत्म कैसे करती है? फरुद्दू इल्लाह, उस इख्तलाफ को लाओ अल्लाह की किताब पे पेश कर दो, उस इख्तलाफ को लाओ वो रसूल इमामुल अंबिया की हदीस पे पेश कर दो। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाह, अगर तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने में सच्चे, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाने की दावे में सच्चे हो, अगर तुम्हें आखिरत पर ईमान लाने का दावा है, तो हर झगड़े में, हर मसले में कब्र पक्की बनेगी या कच्ची, कब्र पर सजदे होंगे या नहीं, कब्रों का तवाफ होगा या नहीं, 12 रबीउल अव्वल को जुलूस निकलेंगे या नहीं, रजब में कुंडे भरेंगे या नहीं, इन सारे झगड़ों को उठाओ, मोहम्मद करीम के फरमान पर ले आओ, अर्श वाले की किताब पे ले आओ। अमीरुल मोमिनीन अमीर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा के कौल पर गौर कीजिए, अपने पीरों की हर बात को आंखें बंद करके मानने वालों, दो रकात नमाज अने राजो हाल इमाम दा ओही मेरा अल्लाह अकबर, अमीर उमर का जुमला सुन गए। अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु को खत लिखते हुए कहते हैं, अगर तुम एक फैसला करो, एक ऑर्डर जारी करो, एक कानून बनाओ, एक फैसला करो, फिर तुम्हें कुछ देर के बाद ये एहसास हो जाए मेरा पहला फैसला गलत था, मेरी पहली बात गलत थी, तो हक और सच की तरफ लौटते हुए एक लम्हे की देर ना करना। कौन कह रहा है? अमीरे उमर। किसे कह रहे हैं? अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हुमा। एक लम्हे की देर ना करना, क्या साबित हुआ? किसी की अकल, किसी का कौल हर्फ़े आखिर उस वक्त तक नहीं बन सकता जब तक इस पे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की मोहर न लगी हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह अपने शागिर्द अबू यूसुफ से कहते हैं, ऐ याकूब, मेरी हर हर बात को ना लिखा कर, जो आज मैं कहता हूँ कल को अपना कौल बदल लेता हूँ, परसों कल के खिलाफ कह देता हूँ, मेरी हर बात को ना लिखा कर, मेरी राय को ना लिखा कर। जिसकी तरफ तुम बुला रहे हो, जिसके नाम पे तुमने मजहब बनाए हैं, जिसकी तरफ तुमने झूठ की निस्बतें की है, वो अपने शागिर्द से कह रहे हैं, हर बात ना लिखा कर, जिसकी तरफ हम बुलाते हैं, जिसकी दावत हम देते हैं, जिसकी तबाह का आवाज़ा हम लगाते हैं, वो अपने शागिर्द को देखते हैं, अब्दुल्लाह को देखते हैं, उनकी कलम रुकी हुई है, आज फरमाने रिसालत लिखे नहीं जा रहे, पूछते हैं अब्दुल्लाह तू लिख क्यों नहीं रहा, जवाब में कहते हैं मेरे साथियों ने मुझे मशवरा दिया था, हर बात ना लिखा कर, पूछ पूछ के लिखा कर, नबी कभी गुस्से में, कभी प्यार में, कभी घर, कभी बाहर, कहा अल्लाह की कसम लिख, अल्लाह की कसम लिख, मोहम्मद के इन होठों से हक के अलावा कुछ जारी नहीं हो सकता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिसकी तरफ तुम्हारी निस्बतें हैं वो कह रहे ना लिख, मैं कौल बदल लेता हूं, ये कहते हैं लिख, मुझे सुबाने हाल से कहने दीजिए, लिख इसलिए लिख, मैं जब दीन की बात बताता हूं उस वक्त तक नहीं बताता जब तक अर्श वाला मुझे नहीं बता देता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये इत्तेहाद और इत्तफाक का रास्ता है। लोगों, जब इंसानी अकल की ये कैफियत है कि इख्तलाफ हो सकता है, सहाबी दूसरे सहाबी से कह रहे हैं, तो फिर आज अपने अपने नाम पे, अपने अपने पीरों के नाम पे गिरोह बनाने वालों, ये कैसे इनकी बात हरफे आखिर हो सकती है? मालिक के फरमान पे गौर कीजिए, वमख्तलफ्तुम फीही मिन शैइन फहुक्मुहु इलल्लाह, अगर तुम्हारा किसी से किसी मसले पे झगड़ा हो जाए, फैसल शाह साहब नहीं है, फैसल पीर साहब नहीं है, नूरी बूरी सरकार का फतवा आखिरी फतवा नहीं है, फैसला करवाना है तो अर्श वाले के कुरान पे ले आओ, मदीने वाले के फरमान पे ले आओ। कुरान हकीम की हिकमत से भरी हुई इन तालीमात को जब लोगों ने अपने सीने से लगाया, सदियों की दुश्मनियां खत्म हो गई, तलवारों से खून टपकता था वो तलवारें नियामों में दाखिल हो गई, एक दूसरे के गले लग गए, भाई बंदी बन गई। किस तरह के भाई बने? इब्ने औफ को उनका भाई कहता है, मेरा इतना बड़ा बाग है, मदीने का बहुत बड़ा बाग है, तू देख ले, आधा आधा तू कर ले, जो अच्छा लगे तू ले ले, जो छोड़ेगा उसको मैं ले लूंगा। इस मोहब्बत की मिसाल तारीख में नहीं मिलती, इस मोहब्बत की मिसाल। और ये मोहब्बतें पैदा कैसे हुई? सबने अपनी अपनी राय को छोड़ा, अपने अपने कौल को छोड़ा और फरमाने मोहम्मद पे अपनी गर्दनों को झुकाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी का जिक्र मानी करता है, वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फअल्लफ़ बैन कुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख्वाना, उस वक्त को और उस नेमत को याद करो जब तुम्हें तुम आपस में दुश्मन थे एक दूसरे के, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में प्यार पैदा किया, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में मोहब्बतें पैदा की और तुम एक दूसरे के भाई बन गए।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور کے اندر, خلفائے راشدین کے پیارے دور کے اندر امت کا یہی طریقہ رہا. اگر کہیں اختلاف ہوا تو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی بنیاد پہ اس اختلاف کو ختم کر لیا گیا. اختلاف کا ہو جانا بڑی بات نہیں ہے, اختلاف کے نام پہ مدرسے الگ کرنا, اختلاف کی بنیاد پہ مسجدیں الگ کرنا, اختلاف کی بنیاد پہ گروہ بندیاں کرنا, امت کو توڑنا, یہ بہت بڑا جرم ہے. آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں اختلاف کہاں کہاں ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے, فاروق اعظم نے کہا, جس نے کہا نبی مر گئے گردن کاٹ دوں گا. صدیق اکبر نے منبر پہ چڑھ کر کہا, من کان یعبد محمد فان محمد قد مات. جو محمد کریم کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے, صدیق اکبر کے جملوں کو سن لے کہ محمد کے فوت ہو چکے ہیں, دنیا چھوڑ چکے ہیں. اختلاف ہوگی, ان کی رائے الگ ہے, ان کی رائے الگ ہے. یہ دونوں رائے ایک ہو جاتی ہیں کیسے؟ جب صدیق اکبر کی زبان مبارک سے آیت نکلتی ہے, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات. او لوگ, محمد علیہ السلام سابقہ نبیوں کی طرح ایک نبی تھے, اگر یہ مر جائیں یا شہید کر دیے جائیں تم اپنی ایڑیوں کے بل دین اسلام سے پھر جاؤ گے. صدیق اکبر کے جملوں کو سن کر فاروق اعظم کہتے ہیں, جو ہی میرے پردہ سماعت سے یہ آیت ٹکرائی میرے جسم کا بوجھ میری ٹانگوں نے اٹھانے سے انکار کر دیا, میں گھٹنوں کے بل زمین پہ گر گیا, مجھے یقین ہو گیا محمد فوت ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم. چیزیں ساتویں نامیں دسویں کن برسی پہ اختلاف کرنے والوں, گروہ بندیے کرنے والوں, اپنے حضرت کی بات کو نہ چھوڑنے والوں, فاروق اعظم نے اپنے جملوں کو واپس لیا, اپنی بات کو ختم کیا اور صدیق اکبر کی بات کی تصدیق کی, کیونکہ فیصلہ قرآن کی آیت نے کر دیا تھا. امام الانبیاء علیہ السلام کی وفات کے بعد امیر کے مسئلے پہ اختلاف ہوا. ایک انصاری گروہ نے کہا ہمارا امیر, مہاجرین نے کہا ہمارا امیر, بلکہ ایک تمہارا ایک ہمارا, یہ رائے بھی آئی, حدیث سنائی گئی. اللہ کے نبی نے فرمایا علیہ السلام, امیر جب بھی بنے گا قریش نسل بنے گا. حدیث سنتے ہی اختلاف ختم ہو گیا, اختلاف مٹ گیا. یہ کہنے والوں حدیث تو پڑی ہے, صحیح بخاری میں ہے, رکوع میں جاتے ہوئے رفعتین کرنی چاہیے, رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفعتین کرنی چاہیے, حدیث ہے صحیح ہے, ہمارے مذہب کے خلاف ہے. ارے جس کا مذہب حدیثوں کے خلاف ہو وہ مسلمان کا مذہب بن کیسے سکتا ہے؟ ان فتنوں نے جب اپنے دروازے کھولے, فرقہ پرستی کا جب یہ طوفان برپا ہوا تو کیفیت یہ بنی, حنفی شافی کو, شافی حنفی کو ایسے ملتا تھا جیسے دو الگ الگ ملتوں کے انسان مل رہے ہیں. بلکہ فقہ حنفی کا مشہور مسئلہ ہے, اگر کوئی حنفی شخص شافی مذہب کو اختیار کر لے تو اسے تعزیرن سزا دی جائے گی, نعوذ باللہ, جیسے وہ کسی اور ملت کے اندر داخل ہو گیا. انا للہ وانا الیہ راجعون. اللہ نے ہماری ملت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر ایک ملت بنائی ہے, اس میں یہ گروہ بندیے بربادی کا راستہ ہے. اے کاش امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی تقلید کا دعویٰ کرنے والے امت کو مزید گروہ بندی سے بچاتے, مزید گروہ بندی سے بچاتے, لیکن انہوں نے گروہ بندی کے دروازے کھولے, فرقہ پرستی کے دروازے کھولے. کوئی صوفی بنا, کوئی حلولی بنا, کوئی ماتوریدی بنا, کوئی اشعری بنا, کوئی صرف مسائل کے اندر امام صاحب کے جملوں کو لیا اور تصوف کے مسائل میں سہروردی بنا, نقشبندی بنا, چشتی بنا اور قادری بنا. مشہور مفسر فخر الدین رازی فرماتے ہیں, میں نے بہت سے مقلد فقہا کو دیکھا جب انہیں مختلف مسائل میں قرآن حکیم کی آیت پڑھ کے سنائی جاتی جو ان کے مسلک کی تردید کرتی تو ایسے حیران ہو کر اس آیت کو سنتے جیسے یہ کہہ رہے ہو کہ ہم بھلا اس آیت کو کیسے مان سکتے ہیں کیونکہ یہ آیت ہمارے امام کے قول کے خلاف ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. آج یہی حالت اہل شرک اور اہل بدعت کی ہے, امام پرستوں کی یہی حالت ہے, پیر پرستوں کی یہی حالت ہے, قبر پرستوں کی یہی حالت ہے. رسول کرخی اس کے اندر یہ اصول موجود ہے کہ اگر قرآن کی آیت غور سے سنیے گا, اللہ کی قسم کسی کو چھیڑنا طنز کرنا مقصود نہیں ہے, مقصود یہ ہے لوگو یہ زندگی پہلا اور آخری موقع ہے, اس کو ختم ہونے سے پہلے پہلے محمد کریم کی اطاعت کی طرف لوٹاؤ. اصول موجود ہے, اگر قرآن کی آیت امام کے قول کے خلاف آئے, قرآن کی آیت امام کے قول کے خلاف آئے, رسول کی حدیث
इमाम के कौल के खिलाफ आए, सहाबी का असर इमाम के कौल के खिलाफ आए, पहले तो उसकी तावील करने की, तावील करके इमाम के कौल के मुताबिक करने की कोशिश करेंगे, अगर कामयाब ना हुए तो कुरान की आयत और नबी के फरमान को मनसूख जानेंगे, इमाम के कौल को कभी नहीं छोड़ेंगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिरका परस्ती का ये तूफान पढ़ा, रशीद अहमद गंगोही अपनी किताब तज़किरतुर रशीद हिस्सा दोम सफा 17 पर लिखते हैं, हक वही है जो रशीद अहमद गंगोही की जुबान से निकलता है। अल्लाह की कसम मैं कुछ नहीं हूं, लेकिन इस दौर में हिदायत और निजात मौकूफ है लेकिन आज ये हक इमामुल अंबिया से छीन कर पीरों फकीरों इमामों और मौलवियों में बांट दिया गया। इमामुल अंबिया ने फरमाया था, लोगो मेरी पूरी उम्मत जन्नत में जाएगी, इल्ला मन अबा, जो जन्नत में जाने से खुद इनकार कर दे। पूछा गया वो जालिम कौन है जो जन्नत में जाने से इनकारी हो, फरमाया मन अपा आनी दाखल जन्ना, जो मुहम्मदी बना, नमाज मुहम्मदी, रोजा मुहम्मदी, हज मुहम्मदी, जिहाद मुहम्मदी, तलाक मुहम्मदी, निकाह मुहम्मदी, इबादत मुहम्मदी, एतकाद मुहम्मदी, जो एक एक मसले में मुहम्मदीयत के रंग में रंगा गया, दाखल जन्ना, ये जन्नत में गया। वमन असानी फकद अबा, और जिसने मुहम्मदीयत को पसंद नहीं किया उसने हकीकत में जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। लेकिन यहाँ यही हक अपने इमामों को देकर कहा जा रहा है, पीर साहब ने कहा है, गंगोही साहब ने कहा है कि हक वही है जो रशीद अहमद की जुबान से निकलता है। अपने मजहब को साबित करने के लिए फिरका परस्ती के इस तूफान ने, ताशु परस्ती की इस आग ने उम्मत को कहां तक जला दिया है। अपने पास से कुरान हकीम की आयात बनाकर अपने मजहब को साबित किया गया, कुरान में झूठी आयात बनाई। इबाहुल अदिल्ला शेख उल हिंद महमूदुल हसन देवबंदी की किताब है जो 1330 हिजरी में देवबंद से छपी, इसका सफा 97 है। इसमें कुरान पाक की एक आयत, फइन तनासअतुम फी शयइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल, कुरान की आयत क्या है, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाह, लेकिन वो आयत अपने पास से बनाता है, अगर तुम फइन तनासअतुम फी शयइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल वइला उलिल अम्रि मिनकुम, अगर तुम्हारा झगड़ा हो जाए अपने झगड़े को अल्लाह रसूल और अपने उलमा के पास पेश कर दो। कहता है जाहिर है उलुल अम्र से मुराद आयत में सिवाय अंबिया कराम के कोई और है, तो साफ जाहिर है कि जैसे नबी की अताअत वाजिब है इस तरह गैर नबी की अताअत भी वाजिब है। कहता है आपने कुरान पाक की आयत फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, ये असल आयत है, कहा ये तो पढ़ ली, लेकिन जिस कुरान में ये आयत है उसी कुरान में जो हमने पहले आयत बयान की वो है, अल्लाह की कसम कुरान के 30 पारों में ये आयत मौजूद नहीं है। अपने मजहब को साबित करने के लिए, अपने ईमान की अंधी तकलीद को साबित करने के लिए अगर जालिमों को कुरान के अंदर तहरीफ करनी पड़ी तो वो भी कर गए। अल्लाह के लिए सोचिए, ये लानत कहां जाकर रुकेगी, ये इंतशार कहां जाकर रुकेगा। लोगों आओ, इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाब इकट्ठा हो जाए। इबारत में गौर करें, जिस कुरान में ये आयत है उसी कुरान में ये आयत भी है। अब दो आयतें हैं, एक का कुरान में वजूद है और दूसरी का कुरान में वजूद नहीं, और अगर इसी आयत को सही तरीके से पढ़ लिया जाता तो लड़ाई और इख्तलाफ खत्म हो जाता। वो मलंग नमाज नहीं पढ़ता था, किसी ने कहा मलंग साहब नमाज नहीं पढ़ दे, कहता तू एवं नमाज दी गल्ला करना है, कुरान पाक में आया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस सलाह, ईमान वालों नमाज दे नेड़े ही ना जाया करो, उन्होंने कहा अगे तो पढ़ लवान तुम सुखारा, जो नशे च होवो उदो ना जाओ, कहता इन्ने ते अमल कर लैन दी अगे फिर वेखांगा। अगर इस आयत को पूरा पढ़ लिया जाता तो ये इंतशार का दरवाजा बंद हो जाता। आयत क्या है, अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल, अताअत करो अल्लाह की उसके रसूल की, व उलिल अम्र मिनकुम, और अपने मुसलमान हुक्काम की, फइन तनाज़अतुम फी शय, अगर तुम्हारा झगड़ा हो जाए, अब झगड़ा ना अल्लाह से हो सकता है, झगड़ा ना रसूलुल्लाह से हो सकता है, झगड़ा तो मुसलमान हाकिम से होगा, झगड़ा किसी आलिम से होगा, किसी शेख व मुर्शिद से होगा, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल, झगड़े की सूरत में फाइनल अथॉरिटी अल्लाह की किताब और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाह, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाते हो, आखिरत पर ईमान लाते हो, हर झगड़े को आओ अल्लाह और उसके रसूल से फैसला करवा लो। मास्टर अमीन उकाड़वी पाकिस्तान का एक मौलवी, वो अपना रिसाला तहकीक मसला रफ़ुल यदैन के अंदर सफा नंबर 6 पे रफ़दैन ना करने की जब कोई सही हदीस उन्हें ना मिली तो अपने पास से
अपने पास से कुरान की आयत खुद घर के उस रिसाले में लिखी, आओ मेडन उकाड़ा आयत सुनाओ। يا أيها الذين آمنوا قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون। अल्लाह की कसम, ये फिरका परस्ती का बुत बहुत बड़ा बुत है, ये उम्मत की बर्बादी का बहुत बड़ा बुत है, इसने उम्मत को हलाक कर दिया है। इस तासुब की चादर से बाहर आओ, जिस नबी का नाम कलमे में लेते हो, जिस नबी का नाम अजान में सुनते हो, जिस नबी का नाम तकबीर में सुनते हो, जिस पे दरूद और तहियात में पढ़ते हो, आओ उस नबी को खुले हुए सीनों से कबूल करके जिंदगी का हर मसला उसकी हदीस से लेना शुरू कर दो। इसका महनामा तजल्ली जिल्द नंबर 19 शुमारा 11 माह जनवरी फरवरी 1968 सफा 47 पर इसके एडिटर आमिर उस्मानी साहब फाजिल देवबंद उनसे एक सवाल करने वाला सवाल करता है। हमें 12 साल के बच्चे ने नमाज पढ़ाई, तरावीह हमारी हो गई या नहीं, जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में देना। सवाल करने वाले ने सवाल किया, उस्मानी साहब ने जवाब दिया। जवाब देने के बाद कहने लगे, ये तो जवाब था, अब चंद सफरे तुम्हारी इस डिमांड पर भी लिखूं कि जवाब कुरान और हदीस से चाहिए। ये इस कायदे से नावाकफियत का नतीजा है कि मुकल्लिद के लिए कुरान और हदीस के हवालों की जरूरत नहीं है, सिर्फ अपने इमाम का कौल काफी है। अरे फारूक आजम ने कहा था, आज के बाद कोई हरकत मत ना करे, सजा लगते जिगर उठा था। इब्ने उमर ने कहा था, लोगों जवाब रहना, मैं हरकत मत कर रहा हूँ। कहने वाले ने कहा, तेरा बाबा रोकता है, तू करता है। जवाब में कहते हैं, मन अभी बाबा कौन होता है, नफल शरिया अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा नफल शरिया अला अभी जिब्राइल। कुरान लेकर जब भी नाजिल हुआ है वो अब्दुल्ला के बाप उमर पे नाजिल नहीं हुआ, फातिमा के बाप मोहम्मद पर नाजिल हुआ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बल्कि तासुब की सैनत को पहनकर सहाबा कराम तक को, जिन सहाबा की रिवायात इनके मजहब के खिलाफ आती है, इनकी तासुब वाली दीवार से वो रिवायात टकराती है, तो उन सहाबा की तौहीन कैसे की जाती है। फिकह हनफी की मशहूर किताब, उसमें लिखते हैं कि अबू हुरैरा अनस बिन मालिक ये गैर फकी थे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फकी कौन होता है, जिसे दीन की समझ बूझ हो। कहा अबू हुरैरा और अनस बिन मालिक को दीन की समझ बूझ नहीं थी, ये गैर फकी थे। मजहबी तासुब की एक और मिसाल पे गौर कीजिए, दुर्र मुख्तार जिल्द नंबर 1 सफा 42 पे लिखते हैं कि ईसा अलैहि सलाम जब नाज़िल होंगे तो मजहब हनफी के मुताबिक फतवा जारी करेंगे। कि ईसा जब आएंगे वो शरीयत मोहम्मदी की बजाय फिकह हनफी के मुताबिक फैसले जारी करेंगे। मजहबी तासुब में सैयदना अबू हुरैरा से दुश्मनी कैसे की जाती है, जो रावी आदिल हो, हाफिज हो, तो मुफ्ती और फकीह ना हो जैसे अबू हुरैरा और अनस, तो इन जैसों की रिवायात अगर सेहत के मुताबिक ठीक हो और वो रिवायात कयास के मुताबिक हो, वो अहदीस जिसको अबू हुरैरा अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं, अगर वो कयास के मुताबिक हो तो उसको तस्लीम किया जाएगा, अगर वो कयास के मुखालिफ हो तो अबू हुरैरा और अनस बिन मालिक की रिवायात को नहीं माना जाएगा, क्योंकि इससे कयास पर अमल करना औला है और राय का दरवाजा बंद होता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये सब कुछ लिखकर, ये सब कुछ कहकर अगर अब भी हमारी अकलें ना खुले, अगर अब भी हमारे अकल के दरवाजे ना खुले, तो फिर अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए और इस तासुब की आग से बाहर निकलना चाहिए। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा, वो अज़ीम सहाबी है जो सहाबा के जमाने में फतवे देते थे। 800 सहाबा और ताबईन, इनके शागिद 5374 हदीसें इन्होंने रिवायत की है। इन्हें गैर फकीह कहने वालों से ज्यादा बेअदब और बेसमझ कौन हो सकता है। नूरुल अनवार रसूल शाश्ती के मुसन्निफ जैसे करोड़ों भी इकट्ठे हो जाए, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के कदमों की खाक के भी बराबर नहीं हो सकते। अबू हुरैरा से दुश्मनी, अबू हुरैरा से दुश्मनी, अबू हुरैरा से दुश्मनी शियत भी करती है और इमाम परस्त भी करते हैं। एक शिया जाकिर कहता है, फाजिल अलवी उसका नाम है, कि ये जितनी झूठी रिवायात है वो सारी की सारी बिलियों के बाप की कमाई है। नऊज़ु बिल्लाह, अबू हुरैरा ने ये झूठी रिवायात इकट्ठी की है। काम बड़ी औखा है।
ਹਾਂ ਜੇ ਰਸੂਲ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ ਵੀ ਤੂੰ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹੜਾ ਲਾਇਕ ਪੁੱਤਰ ਵਿੱਚੋਂ ਜੰਮਿਆ ਕਿਆ ਸਾਰੀ ਅਬੂ ਹਰਾਰਾ ਦੀ ਕਮਾਈ ਹੈ ਉਹ ਰਵਾਇਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਹਕਾਇਕ ਉਹ ਦਲੈਲ ਬੁਰਹਾਨ ਨਾਲ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ ਉਸੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਬਿੱਲੀਆਂ ਦਾ ਪਿਓ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿਬਲਾ ਪਿਆਜ਼ ਸਨ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕੀ ਵਪਾਰੀ ਵਪਾਰ ਕਰਦੇ ਕੇਲਿਆਂ ਦਾ ਸੇਬਾਂ ਦਾ ਅਨਾਰਾਂ ਦਾ ਉਹਨੇ ਗੰਢਿਆਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਪਿਆਜ਼ ਨਾ ਵਿਕਣ ਤੇ ਗੱਲ ਦੇ ਜਾਣ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹਰੈਰਾ ਕੋਲ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੈਯਦੀ ਮੁਰਸ਼ਦੀ ਹਬੀਬੀ ਮੈਂ ਮਰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਘਾਟਾ ਪੈਣ ਡਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਆਖੇ ਪਿਆਜ਼ ਗਲਦੇ ਪਏ ਲੋਕੀ ਲੈਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਮਾਰ ਮੁਨਾਫੇ ਦਾ ਅੱਧ ਟੁੱਕ ਲੈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅੱਧੋ ਅੱਧ ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਟੰਡੋਰਾ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਪਤਾ ਜੇ ਅੱਜ ਦਿਨ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਬੰਦਿਆ ਕੰਨ ਚੁੱਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਜੂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਗੋਡਿਆਂ ਦਾ ਬੰਦਿਆ ਆਖਿਆ ਸਾਬੀਏ ਰਸੂਲ ਇਹ ਬਈ ਇਹ ਕਾਤਬ ਹੈ ਹਰ ਵੇਲੇ ਕੋਲ ਰਸੂਲ ਦੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਕਰੂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਰਸੂਲ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਅੱਜ ਉਹ ਦਿਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪਿਆਜ਼ ਬਹੁਤੇ ਖਾਏਗਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਜਾਏਗਾ ਲੋਕੀ ਕੱਪੜੇ ਛਾਪੇ ਲੈ ਕੇ ਟੁਰ ਪਏ ਉਹਨੇ ਵੀ ਫਾਟਾ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਬੱਚਿਆ ਛਿੱਲੜ ਹੀ ਦਾ ਵਿਕ ਗਏ ਹਜ਼ਰਤ ਬੀਬੀ ਆਇਸ਼ਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਅਬੂ ਹਰੈਰਾ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਯਾਨੀ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਉਹਨਾਂ ਸੱਦਿਆ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਇੱਧਰ ਆ ਖਾਂ ਅਬੂ ਹਰੈਰਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਕਦੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਵੀ ਗੰਢੇ ਖਾਣ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਰਸੂਲ ਕਦੋਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਵਿਰਾਸਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਬੀਬੀ ਫਿਦਕ ਦੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਨਾ ਰੜਕਦੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਟੋਰ ਦੇ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤਾਰੀਖ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਨਬੀ ਔਰ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤਾਨ ਲਾਏ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਹਕਾਇਕ ਨਾਲ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਵਸ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੋ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਕੀ ਰਿਵਾਇਤ ਕੋ ਝੂਠੀ ਕਹਤਾ ਹੈ ਔਰ ਯੇ ਇਮਾਮ ਪਰਸਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਕੀ ਰਿਵਾਇਤ ਕੋ ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਨੇ ਅਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾ ਇਨਕੇ ਬਕੌਲ ਨਾ ਸਮਝਤੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਨਕੇ ਲਈ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਨੇ ਦੁਆ ਕੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਰਹਿਮਹੁਲਾ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਮੁਹਾਜ਼ਰੀਨ ਅਨਸਾਰ ਕੀ ਔਲਾਦ ਮੇ ਸੇ 900 ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਕੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਥੇ ਰਜ਼ੀਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁ ਵਰਦਾ ਲੋਗੋ ਮਸਲਕ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਬੜਾ ਵਾਜ਼ੇ ਔਰ ਦੋ ਟੋਕ ਹੈ ਕਿ ਤਮਾਮ ਔਲੀਆ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੋ ਤਮਾਮ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੋ ਸਭ ਦਾ ਅਦਬ ਔਰ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰੋ ਲੇਕਿਨ ਇਹਤਰਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਕੇ ਬਾਅਦ ਔਰ ਯਹੀ ਤਾਲੀਮ ਆਇਮਾ ਕਰਾਮ ਦੇ ਦੀ ਹੈ ਯਹੀ ਤਾਲੀਮ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਦੀਨ ਨੇ ਦੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਮਾਲਿਕ ਰਹਿਮਹੁਲਾ ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਸੁਣੀਏ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਮੈਂ ਇਨਸਾਨ ਹੂੰ ਕਭੀ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਠੀਕ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਭੀ ਗਲਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੁਮ ਮੇਰੀ ਵੋ ਬਾਤ ਕੋ ਲੈ ਲਿਆ ਕਰੋ ਜੋ ਕਿਤਾਬullah ਔਰ ਸੁਨਨਤ ਰਸੂਲullah ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੋ ਔਰ ਮੇਰੀ ਉਸ ਬਾਤ ਕੋ ਠੋਕਰ ਮਾਰ ਦਿਆ جو اللہ کی کتاب پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ٹکرائے امام مالک فرماتے ہیں دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کی ہر بات دی جائے جس کی کوئی بات کو ٹھوکر نہ ماری جائے سوائے نبی کی قبر کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں جو اس پیاری قبر میں پیاری ہستی سو رہی ہے محمد کریم اہل حدیثوں کے امام امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم وہ اکیلی ہستی ہے وہ اکیلی ذات ہے روتے میں بولے تو دین سوتے میں بولے تو دین ان کی ہر بات قبول کی جائے گی उनकी किसी बात को ठोकर नहीं मारा जाएगा इमाम अहमद फरमाते हैं खबरदार हरगिज हरगिज मेरी तकलीद ना करना ना मालिक की ना शाफी की ना अज़ाई की ना सौरी की दीन वहां से लेना जहां से हमने लिया और इन तमाम आइमा ने दीन कहां से लिया अल्लाह की किताब से और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से इमाम शाफी फरमाते हैं सही हदीस में जो वारिद हुआ वही मेरा मजहब है और जब मेरे कलाम को तुम हदीस पाओ मेरे कलाम को ठोकर मार देना और नबी की हदीस को सीने से लगाना इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह फरमाते हैं जब मेरा कौल किताबुल्लाह के खिलाफ हो हदीस रसूल के खिलाफ हो मेरी बात को दीवार में दे मारना और नबी की बात को सीने से लगा देना
آخری باتیں کہہ کر بات ختم کرتا ہوں. کوئی یہ نہ سمجھے ہم اماموں کو نہیں مانتے, اللہ کی قسم ہم اپنے ائمہ کی عزت کرتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ, مالک شافعی, احمد ابن حنبل رحمہ اللہ چاند ہیں, چمکتے ہوئے ستارے ہیں, پھول ہیں میرے نبی کے گلشن کے. ان کے ذریعے حدیث رسول مل جائے ہم اس کو سینے سے لگاتے ہیں. یہ ہمارے بزرگ ہیں, ہم ان کی عزت کرتے ہیں, ہم ان کا احترام کرتے ہیں. لیکن یاد کر لیجئے یہ سب اپنے اپنے فن کے امام گزرے ہیں, دین کے امام اعظم صرف محمد رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لوگو فرقہ پرستی کے بت سے باہر آؤ. تم جنت میں جانا چاہتے ہو نا, آخری بات, جنت میں جانا چاہتے ہو, جنت میں جانے کا ارادہ ہے. میں آپ کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں. ابھی یہاں سے آپ نے ریاض کے ایئرپورٹ پہ جانا ہو, دو بندے آپ کے سامنے کھڑے ہو, آپ پوچھتے ہیں ریاض ایئرپورٹ دیکھیا ہی؟ کہتا جی دیکھیا تھے, کوئی نہیں پوچھ پوچھا کے لے ہی جاؤں گا. دوسرا کہتا نہیں میں نے دیکھا ہے, دیکھ کر آیا ہوں, میرا آنا جانا رہا ہے. کس کے ساتھ جاؤ گے جی؟ اس کے پیچھے تو نہیں جاؤ گے. چلو کوئی نہیں, کسی کو پوچھا گے, اشارے تے کھلوا گے, سواد لیندے لیندے اخیر پہنچ ہی جاواں گے. اسی کے پیچھے جاؤ گے جو دیکھ کر آیا. ارے جنت میں جانے کا ارادہ ہے, بتاؤ جنت کا کون دیکھ کر آیا؟ نوری موری سرکار, کاما والی سرکار, لسوڑی شاہ, پھسوڑی شاہ, بغداد والا, رائمنڈ والا, انڈیا والا, پاکستان والا, ملتان والا, کون دیکھ کر آیا؟ جنت کو محمد الرسول اللہ دیکھ کر آئے صلی اللہ علیہ وسلم. جب نبی جنت کو دیکھ کر آئے, جنت میں جانا ہے, دیکھ کر آنے والے بھی نبی ہیں, لے جانے والے بھی نبی ہیں. ان کے پیچھے چلیے, یہ وہ قائد ہیں, یہ وہ امام ہیں, یہ وہ آقا ہیں. فرماتے ہیں میں جنت کے دروازے پہ پہنچوں گا, دروازہ بجاؤں گا, فرشتہ پوچھے گا کون ہے, جواب ملے گا جبرائیل ہے. پوچھا جائے گا ساتھ کون ہے, جواب ملے گا محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتے کے جذبات کی ترجمانی کرنے دیجئے, اس کا جذبات یہ ہوں گے, وہ کہے گا میں جب سے اس دروازے پہ کھڑا ہوں ایک ہی ڈیوٹی لگی ہے, پوری کائنات آ جائے, پوری دنیا کے پیر آ جائے, دروازہ نہ کھولنا, بلال کے آقا آ جائے تو دیر نہ لگانا. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. جزاکم اللہ خیر, بارک اللہ فیک. اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے فاضل نوجوان خطیب, ان کے جذبات میں, ان کے ایمان میں, ان کے اخلاص میں, ان کے توکل میں, ان کی بے باکی میں برکت پیدا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے ان مشائخ کو ہر شریر کے شر اور حسد کے حسد سے محفوظ فرمائے, اور اللہ رب العزت جو انہوں نے کہا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.